नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है चेतन मेराड़ा और आप देख रहे हैं मेरी वीडियो। और मेरे चैनल का नाम है टेक्निकल वीडियो चेतन। तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और मेरी वीडियो को लाइक कर दीजिए। तो दोस्तों आगे बढ़ते हैं। इस वीडियो का टाइटल है कि आप अपने नाम की रिंगटोन बना सकते हैं। तो उसके लिए आपको करना क्या होगा मैं इस वीडियो में आपको बताऊँगा। दोस्तों आपको सिंपल से वीडियो के नीचे लिंक है इस ऐप की, मैं आपको दे दूँगा, उसे आप इंस्टॉल कर लेना और आप प्ले स्टोर पे डायरेक्ट पहुंच जाएंगे। तो इसका नाम है माय नेम रिंगटोन ऐप। तो इसे मैं ओपन कर लेता हूँ। इसका इंटरफेस कुछ ऐसा रहेगा और यहाँ पर कुछ ब्रेक आएंगी, इन्हें आप कट कर दीजिए और माय नेम रिंगटोन पर आपको क्लिक करना है। देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपको क्लिक करना है। कुछ ब्रेक भी आ रही है, मैं आपको बता रहा हूँ। तो क्रेडिट पे हम क्लिक करते हैं और इंटर टेक्स्ट हर लिखते हैं, जो लिखा है इस पर क्लिक करते हैं और यहाँ पर आप कुछ भी बना दीजिए। मैं चेतन मेराड़ा प्लीज़ पिकअप द फोन लिखता हूँ। तो मैं ये लिखता हूँ तब तक कि मैं वीडियो को स्किप कर देता हूँ। दोस्तों देखिए, मैंने यहाँ पर लिख दिया है चेतन प्लीज पिक अप द फोन और यहाँ से मैं प्ले कर देता हूँ। चेतन प्लीज पिक अप द फोन। इसे आप और भी अच्छे से बना सकते हैं दोस्तों। तो ये वो ऐप से मैंने आपको नक्शा दे दिया है और आप पहुँच जाइए अपने खजाने तक। मतलब कहने का मतलब ये है कि मैंने आपको बता दिया है, इसे इस्तेमाल कर लीजिए और मेरी वीडियो को लाइक कर दीजिए। थैंक यू दोस्तों, कीप वॉचिंग।